इस बहुत ही आसान रिच चॉकलेटी आइस ड्रिंक को बनाने के लिए सिर्फ 3 मिनट लगेंगे। लेट्स मेक माइक्रोवेव कोल्ड कोको। एक बोल में चीनी, कोको पाउडर और कॉर्नफ्लावर को साथ में मिलाकर इसमें डालेंगे दूध। एक बार विस्क कर लेंगे ताकि कोई भी लम्प्स ना बने और फिर माइक्रोवेव कर लेंगे 3 मिनट के लिए ऑन रेगुलर हीटिंग मोड ताकि ये बॉईल पर आ जाए। अब गरम गरम मिक्सचर में चॉकलेट डाल लेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि सारी चॉकलेट पिघल जाए और मिक्सचर स्मूथ हो जाए। फिर बहुत सारी बर्फ पे इसको सर्व करेंगे एंड दिस इज सो गुड।